सो है गाइस, अगर आप लोग अपने YouTube वीडियोस के लिए बेस्ट फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हो, वो भी कॉपीराइट फ्री, तो आप लोगों को मैं ऐसे 3 तरीके बताने वाला हूं जहां से आप लोग आसानी से अपनी वीडियोस के लिए फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिना किसी प्रॉब्लम के। तो सबसे पहला तरीका है आपका YouTube एप्लीकेशन, जहां पर आप लोग जाकर सर्च कर सकते हो फनी साउंड इफेक्ट रॉयल्टी फ्री। इतना जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपके सामने बहुत सारी वीडियोज आ जाएंगे, जहां पर आप लोग किसी एक वीडियो को टैप करके जिसके साउंड इफेक्ट आपको अच्छे लगते हैं, आपको उस वीडियो को नॉर्मली डाउनलोड करना है और अपनी वीडियोस में उन साउंड इफेक्ट का आप लोग आसानी से यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं दूसरे तरीके की, जहां से आप लोग साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, वो भी कॉपीराइट फ्री। वो तरीका है आपका YouTube म्यूजिक लाइब्रेरी, जहां से आप लोग आसानी से बहुत सारे साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो इसके लिए आपको क्रोम ब्राउजर में जाना है, देन आपको अपने YouTube चैनल का क्रिएटर स्टूडियो ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको म्यूजिक लाइब्रेरी का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस पर टैप करना है और आपको ऊपर की तरफ ऑप्शन मिलता है साउंड इफेक्ट, तो आपको इस पर टैप करना है। देन आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है फनी, तो आपके सामने बहुत सारे फनी साउंड इफेक्ट आ जाएंगे जिसे आप अपनी वीडियोज में यूज कर सकते हो और इन पर आपको कोई भी कॉपीराइट की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अब बात करते हैं तीसरे तरीके की, जहां से आप लोग बहुत सारे फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो आसानी से। तो यहाँ पर आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है, देन यहाँ पर सर्च बार में सर्च कर लेना है video.net। इस साइट पर आपको नॉर्मली जाना है, देन आपको यहाँ पर साउंड इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको इस पर टैप करना है। देन आपको कैटेगरी में फनी सेलेक्ट कर लेना है, तो आपके सामने बहुत सारे फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के ऑप्शन मिल जाते हैं, तो इनको आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, अपनी वीडियो में यूज कर सकते हो, वो भी बिना किसी कॉपीराइट के। तो मिलते हैं किसी ऐसी नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय।